I'll be talking about real world experiences, real patients with real stories. Patients who've troubled with dry eyes, they become depressed, they become suicidal, and you start cyclosporine for them and it just works like magic. So I'm going to share one of the stories with you, one of the patients that presented to me in the OPD. So a 40-year-old lady, school teacher from Lucknow, having dry eye symptoms post-COVID. She visited multiple doctors. There was no dry eye testing done for the patient. Somebody added one lubricant drop, then somebody added another lubricant drop, then somebody added her some lubricating ointments, and then somebody started her on steroid therapy as well. But of course, she was a steroid responder. So then she was misdiagnosed for glaucoma also. Troubled with everything, she presented in my OPD. And the first thing that we do when a patient comes to our OPD is that we use a questionnaire to understand what the problem is. I think most of us usually miss out on the questionnaire. Lot of patients have allergic problems and they are misdiagnosed as dry eye patients. So questionnaire is one of the most important things that you should consider. We did basic tests for her. We did a non-invasive tear film breakup time. We checked her lipid layer thickness, which was obviously coming low. In mebography, there was no loss of glands. She had very fine staining on the cornea, something like a grade 1 stain. And of course, we did a Schirmer and a thyroid profile for her. We started her on lubricating drops, sodium hyaluronate, 6 times a day. Added cyclosporin to her treatment twice a day with a lubricating ointment at night, and we called her after 3 months. Also, we recommended that before she sleeps, she should do some heating of the lids using the heat mask which we were talking about, and she should massage her lids before sleeping. Before she went out of the hospital, we gave her 20 minutes heating and we expressed her meibomian glands with the forceps, and we called her after 3 months. And she comes back after 3 months and she gives me this video testimonial. मेरा नाम श्वेता त्रिवेदी है. मैं लखनऊ से आई हूँ. मेरी एज 40 इयर्स है. मेरा पेशा टीचर है. टीचिंग मैं करती हूँ लखनऊ में. मुझे कोविड हो गया था, उसके बाद से मुझे ड्राई आईज़ की प्रॉब्लम है. स्पेशली नहाने के बाद तो और भी आँखों में ड्राई फील होती थी और नींद नहीं आती थी जब तक अगर कोई ल्यूब्रिकेंट ना डालो आँखों में. ऐसे लगता था जैसे आँखें बिल्कुल पत्थर जैसी हो गई. मतलब हम किसी को देख रहे थे कंटिन्यूसली आँखें, पलक भी नहीं झपकती थी मेरी. मतलब वहाँ लखनऊ में बहुत सारे डॉक्टर्स का ट्रीटमेंट लिया और बहुत सारी मेडिसिन डाली भी, यूज़ भी की, लेकिन उतना आराम नहीं, बिल्कुल भी आराम नहीं आ रहा था. 2 साल में कम से कम 100 बॉटल्स, 1 महीने में 2 बॉटल, 2 जेल के ट्यूब भी यूज़ हो जाते हैं. उसके बाद भी आँखों पे आराम नहीं था. वो सभी लोग कह रहे थे आपको ग्लूकोमा है. डॉक्टर्स ग्लूकोमा के नाम से ही डरे हुए थे. बोल रहे थे आपके यहाँ हिस्ट्री है किसी की. ट्रीटमेंट बहुत लॉन्ग टाइम चला लेकिन आराम बिल्कुल नहीं आ रहा था. तो मुझे लग रहा था कुछ हो सकता है, कोई ट्रीटमेंट तो हो गई. मैंने काफ़ी सर्च करने के बाद कि डॉक्टर राहिल के बारे में और i7 हॉस्पिटल के बारे में कि नंबर 1 पे डॉक्टर आते हैं जिनका ट्रीटमेंट से बहुत सारे लोग ठीक भी हुए हैं. सबसे पहले तो कॉन्फिडेंस आया कि मैं ठीक हो जाऊंगी. और मेडिसिंस बताई गई कि इस तरह की आप मेडिसिंस यूज़ करिए. जैसे मेरे आँखों में बहुत दर्द में सबसे ज़्यादा बहुत आराम मिला कि सुबह मतलब उठते कि सो के उठने का मन नहीं करता था कि सिर में दर्द हो रहा है, मन नहीं कर रहा है उठने का. तो उन सब चीज़ों में बहुत आराम आया कि उठने का मन करता है, हाँ उठ के अपना काम करो. डॉक्टर राहिल ने सिखवा मेडिसिन, मतलब उन्होंने बताई कि इसको इस तरह से अप्लाई करना है. तो मैं यहाँ से उसमें आईज बॉक्स में लेके गई थी और थ्रू फ्लाइट की मेरी मेडिसिन ख़राब ना हो जाके मैंने फिर उसको फ्रिज में रख दिया था. और सुबह और शाम दिन में 2 बार इसको अप्लाई करती थी मैं. जैसे मुझको बहुत आराम, तुरंत ऐसा लगता था कि मेरे आँखों में टीयर बन रहा है. पहले जैसे ड्राइनेस फील होती है ना, वो ड्राइनेस कम हो जाती, लगता था कि हाँ आंसू आ रहे हैं. आई बॉल्स थोड़ा जो पहले लगता था कि मूव नहीं हो रहे, उसमें आराम मिलता था.
यूज़ करने के बाद एक महीने के बाद मेरा आँखों का प्रेशर भी काफ़ी डाउन है और मूड भी इसकी वजह से अच्छा रहता है, क्योंकि जब पेन नहीं हो रहा है, आँखों में रिलैक्स है, तो और चीज़ों में लाइफ थोड़ी इजी लगने लगी है। ये दवा ठंडी है और ठंडक से आँखों में आराम मिलता था। या ग्लूकोमा, जो और डॉक्टर्स कह रहे थे कि ग्लूकोमा है, ग्लूकोमा नहीं है, ये इसका भी उन्होंने टेस्ट करवाए हैं, काफ़ी चीज़ों में मुझे आराम मिला है। इम्प्रूवमेंट की वजह से मेरी आँखों में आई ड्रॉप्स वगैरह काफ़ी कम हुई हैं। तो एक अच्छे डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी है, क्योंकि अपने आप से ट्रीटमेंट नहीं होता है। और हर डॉक्टर क्या करते हैं कि सिर्फ मेडिसिन लिख देते हैं कि आप ये यूज़ करिए या ये करिए, सजेस्ट कर देते हैं, लेकिन एक अच्छे डॉक्टर की बहुत ज़रूरत पड़ती है ड्राई आइज़। सो बेसिकली व्हाट आई वांट टू हाईलाइट हियर इज़ दैट ड्राई आइज़ इज़ अ मल्टीफैक्टोरियल प्रॉब्लम। यू हैव टू एड्रेस द इन्फ्लेमेटरी पार्ट ऑफ ड्राई आई, you have to address the MGD, the loss of lipids in dry eye, and you have to address the deficiency of tear volumes. So it is not possible that you take care of one part of the system and you ignore the others. So it is multifactorial and all the factors have to be addressed, only then your patient becomes comfortable. Thank you so much.